Guru Shama Bhatteji. With an illustrious career of 40 years, she is an awardee of the Sangeet Natak Academy Puraskar by the Government of India. Through Nadaroop, her premier institute in Pune, which completed 32 illustrious years, she has molded young talent into solo performers of Kathak. Her choreographic works is extensive, having experimented in traditional as well as contemporary format of Kathak. She has curated multiple innovative productions, bringing a significant change on how dance and music could be used to communicate stories of philosophy, artists, saints, and reformers. Today, Krishna the Liberator is a depiction of how Krishna's stories are relevant today as well. Take an example of the Kaliya Daman or the Govardhan Parvat stories. We all know the dance on Kaliya, the destruction of Kaliya, and the lifting of the Govardhan Parvat. But how many of you have thought about its relevance today? Kaliya is a metaphor for poisoning the environment, destruction, loss of life, which Krishna brought to an end. Relate that with the environmental pollution that we talk about today, and you see a beautiful correlation for stories from thousands of years ago to the problems the world faces today. The torrential rains from which Krishna saved the Gokulvasis, lifting the Govardhan Parvat, is another metaphor of the natural calamities that we so much talk about in today's world of climate change. There is this nuanced connection from those stories to today's world. There is a nuance in every story. Have you thought about some of these? Makhanchori. It's not just the naughty stories of little children. Of course it is that, but it is much more as well. The stories of Vastraharan, of Krishna stealing the clothes of the gopis, and so on. There is a nuance and a relevance of those stories being beyond just folk tales and how they relate to the problems of the world today. To know how they do, we will unfold before you presenting Krishna the Liberator. Krishna the Liberator. भारतीय समाज में कृष्ण की छवि निरंतर एक युग पुरुष, एक पथदर्शक और एक दार्शनिक की रही है। कृष्ण ग्वालों के मुखिया थे तो गोपियों के प्रेमी, नंद यशोदा के दुलारे थे तो कंस कालिया के जीता। बचपन से ही अपने बड़े भाई बलराम के साथ कृष्ण ने गोकुल पर आए हर संकट का सामना किया। वे गोकुलवासियों के लिए संकट मोचन पालनहार साबित हुए। ऐसे पूरे जगत के गुरु श्री कृष्ण को हम नमन करते हैं। देवकी परमानं
कृष्णं वंदे जगद्गुरुं कृष्णं वंदे जगद्गुरुं कृष्णं वंदे जगद्गुरु। कृष्ण ने कालिया दमन करके गोकुल में फैले हुए जमुना के प्रदूषण का निवारण किया। पूरा गोकुल, बच्चे बूढ़े फिर से खुशहाल हो गए। सूखे पत्ते हरे भरे हो गए। सिकुड़े हुए मोर फिर से नाचने लगे। सिमटे हुए पंछी आकाश में फिर से उड़ान भरने लगे और मुरझाए हुए फूल फिर से खिल उठे।
लगन सब बाल बाल भय मस्त मगन ऐसे में उछला गेंद गगन और चकित रहे सब तपत नयन सन नन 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 गेंद गिरा जो लोल गगन छत से निकला यमुना जल थिर पल हो चंचल और नाग वधु को गेंद मिला सर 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 चढ़ नन्न कुंवर खड़े कदम न के एक डारे पर पड़े कूद के मानो तीर चला जब काले कुल से तल उछला
माखन चुराने वाले कन्हैया क्या असल में दही माखन के लालायित थे? नंद राजा के घर में भला उन्हें क्या कमी हो सकती थी? परंतु बात ऐसी थी कि गांव का सब दही माखन जाता था मथुरा, और गांव के बच्चे गौए बछड़े भूखे प्यासे ही रह जाते थे। मजबूर लाचार प्रजा को शोषण से बचाने के लिए कृष्ण को बनना पड़ा माखन चोर। प्रात चली दधि बेचन को घनघोर खटाव मटकी सरभारी। Thank you.
कृष्ण ने गोकुलवासियों को जागृत किया, रूढ़ी के बंधन से मुक्त किया। सालों से चली आ रही परंपरा के अनुसार गोकुल की प्रजा भगवान इंद्र की पूजा रचती आई थी। इंद्र कुछ ज्यादा ही गर्विष्ठ हो गए थे। उनका गर्व हरण करने के लिए कृष्ण ने गोकुल की प्रजा से कहा, गोवर्धन नाथ हमारी रक्षा के लिए सदैव तत्पर रहे हैं। इंद्र की पूजा छोड़ हमें तो गोवर्धन नाथ की पूजा करनी चाहिए। Thank you.
कंस एक जुल्मी दुष्ट स्वार्थी राजा थे। प्रजा से धन संपत्ति लूटते थे, डराते धमकाते थे, लगान वसूला जाता था। प्रजाजन भयग्रस्त थे, परेशान थे। जब कंस का बुलावा आ गया तो अक्रूर के साथ कृष्ण चल दिए मथुरा। पहले कुवलिया पीड़ हाथी के रूप में आए राक्षस को उन्होंने छिन्न विच्छिन्न कर दिया। फिर सिंहासन पे विराजमान उद्दाम कंस को भी। सभी प्रजाजनों को निर्दयी कंस के अत्याचारों से मुक्ति दिलाई और कहा, अगर अत्याचार करने वाला दोषी है तो उतना ही अत्याचार सहने वाला भी।
कृष्ण का संदेश लिए उद्धव गोकुल आते हैं। गोपियां उनसे पूछती हैं, क्या इसीलिए कृष्ण ने हमें इस सांसारिक मोहमाया से मुक्ति दिलाई थी, ताकि आगे जाकर वो हमें हमेशा के लिए छोड़ दे? हे उद्धव, आप तो आसानी से कह सकते हैं कि हमें कृष्ण को भूलकर अपनी अपनी राह चलना चाहिए, पर क्या आपको मालूम नहीं कि आत्मा परमात्मा लोक परलोक की बातें हमें कृष्ण ने ही समझाई थी? तभी तो सांसारिक मोहमाया से मुक्ति पाने के लिए हमने अपनी लाज शर्म छोड़कर अपने आप को कृष्ण समर्पित किया था। कृष्ण के बिना तो हमारी सांसें भी रुक जाती हैं, हमारे रग रग में कृष्ण बसे हैं, हम सोते जागते गोविंद दामोदर माधव का ही जाप करते हैं। कृष्ण के बिना हम कैसे जी सकते हैं? Thank you.
जनता।